सूखी खांसी, ज़ुकाम और सर्दी की प्रॉब्लम से बहुत से लोग परेशान रहते हैं। अगर आप भी ये सूखी खांसी से परेशान और पाना चाहते हैं 2 मिनट में छुटकारा, तो इसके लिए अदरक का सेवन करें। इसके लिए आप अदरक को बीच में से काट लें, 2 इंच का टुकड़ा लेके उसके बाद में थोड़ा सा नमक डाल के तवे पे सेंक लें। जब ये ठंडा हो जाए तो आप इसे मुंह में डाल के चूसते रहें। इससे आप पाएंगे 2 मिनट के अंदर अंदर आपकी खांसी जो हो रही है सूखी वो रुक जाएगी। या फिर आप चाहें तो एक गिलास गर्म पानी में 2 से 4 चम्मच शहद को मिक्स करके इसे चाय की तरह चुस्कियाँ लेकर पीजिए। इससे आपको खांसी में तत्काल ही राहत मिलेगी। रोज़ाना ऐसा करने से आप हमेशा हेल्दी रहेंगे, खांसी नहीं होगी।